अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप तमाम दोस्त। उम्मीद है आप सब खैरियत तो ठीक ठाक होंगे। तो आज ट्रैक्टरों का दिखाते हैं आपको कौन कौन से ट्रैक्टर मौजूद हैं। बड़े फीएट भी हैं, छोटे फीएट भी हैं, 480 640 सारे मिल जाएंगे। कम कीमत वाले भी हैं, ज़्यादा कीमत वाले भी हैं। तो सारी गाड़ियाँ मौजूद हैं। किसी भी भाई को कोई भी गाड़ी चाहिए हो तो हमसे रब्ता कर सकता है। तो आपको पिछली वीडियो में भी गाड़ियाँ दिखाई थी मैंने, कुछ रिपेयर हो रही थी। तो बाकी यहाँ पे सारा सामान रखा हुआ है ट्रैक्टरों के हवाले से। कोई भी सामान चाहिए हो मुनासिब प्राइस के अंदर, नया सामान यूज़ के अंदर सारा सामान मिल जाएगा। ये ट्रैक्टरों की छतें पड़ी हुई हैं ट्रैक्टर के ऊपर, जो है गर्मी से बचाने के लिए या धूप से बचाने के लिए। एक छत ये है, एक छत ये है और ये उसका फ्रेम है आगे वाला, फ्रंट वाला। तो सारा सामान जी मौजूद है। ये जंगले शंगले पड़े हुए हैं यहाँ पे। तो अभी दूसरे गोदाम के अंदर चलते हैं जी। ये हमारा एक और गोदाम है। तो इसमें भी काफ़ी सारा सामान है ट्रैक्टरों के हवाले से। कोई भी चीज़ आपको चाहिए हो तो हमसे ज़रूर कांटेक्ट किया करें। ट्रैक्टर भी मिल जाएंगे, ज़्यादा रेट वाले भी, कम भी। तो दुआ में याद रखें। फ़ी अमानिल्लाह। नंबर है 030618979117। ओके जी, अल्लाह हाफिज़। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे।